आज मैं 5 मरला घर का एक और डिजाइन आपके साथ शेयर करने लगा हूँ। ये 5 मरला सिंगल स्टोरी घर का नक्शा सिंगल फैमिली के लिए बेहतरीन ऑप्शन है। इस घर की लंबाई 63 फुट और चौड़ाई 23 फुट है। इस घर में 2 बेडरूम, एक बाथरूम, एक किचन, एक बरामदा और एक कार पोर्च है। और ये इस घर का 3D डिजाइन है। ये घर का डिजाइन घर की कंस्ट्रक्शन शुरू करने से पहले बनाया जाता है। अगर आप पाकिस्तान, इंडिया या दुनिया में किसी भी जगह से अपने घर का नक्शा सिर्फ 10,000 पाकिस्तानी रुपीज में अनलिमिटेड चेंजेस के साथ पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल से रजिस्टर्ड कंपनी से बनवाना चाहते हैं तो आप अल सैयद कंस्ट्रक्शन के CEO सैयद गुलाम अब्बास से इस नंबर पर रब्ता कर सकते हैं।